इंडिया बैंकरप्ट नहीं हुआ था, इंडिया को बैंकरप्ट होने से रोका गया था। 1991 का साल था। देश के पास विदेशी मुद्रा सिर्फ 2 हफ्तों के लिए बची थी। मतलब 2 हफ्तों में इंपोर्ट्स बंद, फ्यूल बंद, इकोनॉमी बंद। सरकार के पास बस 2 रास्ते थे, या तो ओपनली मान ले कि देश टूट चुका है, या फिर एक ऐसा फैसला ले कोई सरकार लोगों के सामने नहीं लेती। इंडिया ने अपना सोना चुपचाप विदेश भेज दिया। कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं, क्योंकि उस दिन पैनिक फैल जाती तो इकोनॉमी कागज से पहले दिमाग में खत्म हो जाती। वो फैसला काम कर गया, देश बच गया, मार्केट्स खुले, रिफॉर्म आए। आज जो इंडिया दुनिया के सामने खड़ा है, उसकी शुरुआत उस एक चुप फैसले से हुई। अजीब बात यह है, इतने बड़े फैसले इतिहास में दर्ज है, लेकिन ज्यादातर लोगों की याद में नहीं।